Okay. Dr. Asma, are you ready to present the case if you're in the group? अगर डॉक्टर अस्मा नहीं है तो फिर एनीबडी एल्स वुड लाइक टू आस्क सम क्वेश्चन या प्रेजेंट अ केस क्योंकि वी हैव शॉर्ट ऑफ टाइम सो वी कैन डू दैट एंड देन अकॉर्डिंगली विल सी क्या सारे ही खामोशी हैं सर डॉक्टर अस्मा ने प्रेजेंट करना आई थिंक शी हैज गॉट सम प्रॉब्लम इन हर नेट ओके अगर वो नहीं है तो फिर आइदर वी कैन वेट फॉर हर और वी समबडी एल्स सर मैं उनको कॉल करती हूँ अस्सलाम वालेकुम सर अस्सलाम सर डॉक्टर अस्मा है सर मैं स्टार्ट श्योर बेटा सर मैं स्टार्ट जी बिल्कुल अस्सलाम वालेकुम सर मैं स्टार्ट जी कैन यू हियर मी नाउ Yes, you can. Sir, my Mrs. Dilshad, wife of Hamid Hussain, 43 years of age, with formal education up to grade 8. Yes, sir. Mrs. Dilshad, wife of Hamid Hussain, 43 years of age, with formal education up to grade 8, housewife and resident of Railway Colony, Multan, married for 20 years, Tara 1, normal... मिसेस दिलशाद सर मैं स्टार्ट किया हुआ है हाँ मुझे बेटा आवाज आ रही है बोलो आई कैन हियर यू मिसेस दिलशाद वाइफ ऑफ हामिद हुसैन 43 इयर्स ऑफ एज विद फॉर्मल एजुकेशन अप टू ग्रेड 8 हाउसवाइफ एंड रेजिडेंट ऑफ रेलवे कॉलोनी मुल्तान मैरिड फॉर 20 इयर्स पैरा 1 विद नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी डिवोर्स्ड 16 इयर्स अगो एंड नाउ रीमैरिड फ्रॉम लास्ट 5 इयर्स शी इज नोन केस ऑफ डायबिटीज फ्रॉम लास्ट 5 years she has been admitted through outpatient department of Nishtar Hospital Multan for evaluation and management of pain in abdomen from last 15 days and mass in abdomen as an incidental finding on scan. Sir, my patient is known case of diabetes from last 5 years. Initially she was using oral hypoglycemic agents but from last 1 year she is on insulin that is mixed salt insulin 20 units in the morning and 22 units in the evening on which her blood sugar levels remained controlled. She is well compliant. She also no symptoms of hyper and hypoglycemia. She know how to monitor herself by glucometer and how to manage her hyper and hypoglycemia. However, diet and lifestyle are not being strictly followed by the patient. She was in her usual state of health 15 days ago when she developed complaint of sudden severe cramped abdominal pain, continuous and ripping to the lower abdomen, non-shifting with no aggravating factors, not associated with increased frequency of urine, burning of micturition, vaginal discharge, diarrhea, constipation, but there is a history of nausea, vomiting associated with the pain for which she was hospitalized, where certain blood tests, urine tests were carried out and sonography was also done. She was given treatment in the form of IV drips and analgesics. Her pain settled in 24 hours and she was told that she is having some mass in the abdomen. My patient has never experienced such a pain in the past and she became asymptomatic after this treatment but now she is having a pain in the form of dragging sensation. Now she has presented for evaluation of mass in the left iliac fossa. That is not appreciated by herself. It is not associated with appetite, urinary retention, flank pain with decreased urine output, any bloating, indigestion, and retching.
no varicose veins, hemorrhoids, something coming out of vagina, shortness of breath, yellowness of skin and sclera, lump anywhere in the body, heat and cold intolerance, acne, hirsutism, no history of voice changes, cough with sputum with evening rise of temperature, any ovulation induction treatment, previous surgery, chemotherapy or radiotherapy. Here in the hospital, she has been evaluated for blood sugar levels in the form of 6 levels and her mass is being investigated by sonography and CT scan. But further treatment options have not been discussed with the patient. I have asked the patient for the fertility wishes and she has no concerns for fertility. Her age of menarche is 12 years. Since then, she's having regular menstrual cycle. She used to bleed for 7 days in a 28 days cycle and no history of intermenstrual bleeding post. She is para 1 and her husband has 2 sons. And my patient is having no history of hypertension, ischemic heart disease, asthma, tuberculosis in her and in her family. No history of colorectal, ovarian, breast carcinoma, but her father is diabetic. There is no history of prolonged intake of drugs, blood transfusions. She is non-smoker, non-addict, with normal urinary, bowel, sleep, and appetite habits. Sir, her husband is a lawyer, earning 70,000 to 80,000 per month, and they are her needs of life are met with ease. A young lady. Sir, on examination, a young lady, 43 years old lady, sitting comfortably on bed, well oriented with time, place and person, answering my questions intelligently. Her vitals, her pulse rate is 88 beats per minute, that is regular with good volume, and blood pressure is 120 by 70 millimeter of mercury, temperature afebrile, and she is having 14 breaths per minute. She is not pale looking, no clubbing, cyanosis, jaundice, chylonychia or leukonychia. Orodental hygiene satisfactory, thyroid is not enlarged, and lymph nodes, accessory lymph nodes, supraclavicular lymph nodes are not palpable. Sir, she is having normal vesicular breathing with no added sounds, and apex beat is palpable in fifth intercostal space, that is medial to mid-clavicular line. First, second heart sounds are audible with no added sounds. And breast examination, both breasts are symmetrical with no palpable lump in any quadrant of the bilateral breasts. And on inspection, on abdominal examination, on inspection, abdomen is flabby, moving normally with respiration. And umbilicus is placed centrally. Hernial orifice is intact. No visible veins, pulsations, striae or scar marks. And on superficial palpation, abdomen is soft, non-tender. On deep palpation, a 10 into 14 centimeter non-tender cystic mass with restricted mobility and a smooth surface, regular margins, overlying skin temperature normal, lower limit is reachable. No visceromegaly, no inguinal lymph nodes palpable. Percussion note is dull over the mass in flanks, but there is no shifting dullness. Bowel sound are audible. Sir, on pelvic examination, vulva vagina normal with normal hair distribution, no bleeding discharge. On sterile speculum examination, cervix healthy looking, no bleeding discharge seen. Pap smear taken, fixed and dried. And on bimanual examination, mass 16 centimeter mass with the same above characteristics, separately felt from the uterus. And uterus is 8 weeks size, non-tender, antiverted, mobile, fullness in the left adenexa, but right adenexa is clear. Okay, good. Better summarize your case. Sir, 43 years old, para 1, non-diabetic from last 5 years, and with pain in abdomen and mass in abdomen from last 15 days. Her BMI is 26 kg per meter square, and came for evaluation and management of mass in abdomen. Sir, on examination. Gigi. Sir, examination. जी बेटा बोलो 3 सेंटीमीटर नॉन टेंडर सिस्टिक टू हार्ड मैस विद रिस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी जी विद स्मूथ सरफेस रेगुलर मार्जिन ओवरलाइन स्किन टेम्परेचर नॉर्मल लोअर लिमिट इज रीचेबल नो विज्रोमिगैली नो इनगुइनल लिम्फ नोड्स पैल्पेबल परकशन नोट इज डल ओवर द मैस एंड नो शिफ्टिंग डलनेस हाउएवर सर बाउल साउंड्स आर ऑडिबल एंड ऑन पेल्विक एग्जामिनेशन
mass with the same above characteristics, approximately 16 centimeter in size, that is felt separately from the uterus. And uterus is 8 weeks size, antiverted, mobile, non-tender, fullness in the left fornix, but right fornix is clear. Okay. अच्छा मुझे बेटा इन्वेस्टिगेशन कौन कौन सी करो सर आई नीड बेसलाइन इन्वेस्टिगेशंस इंक्लूडिंग ब्लड ग्रुप सर मैं बताती भी जाऊँ उसके साथ साथ रिजल्ट्स भी बताते जो रिपोर्ट्स भी जी बेटा बताते जो सर हर ब्लड ग्रुप इज ओ पॉजिटिव सर आई नीड कंप्लीट ब्लड count in including hemoglobin with dates are her hemoglobin was 12 gram per deciliter one day ago total leukocyte count platelets were normal on complete urine examination there was 4 to 5 pus cells and on microscopy but biochemistry was clear sir her fasting is 190 and post breakfast 270 pre lunch 148 post lunch 178 pre dinner 200 and post dinner 290 sir her hemoglobin a and she was done and it was a 6.7%. Sir, her fundoscopy and echo were not carried out. Her viral serology, sir, she is having negative viral markers, hepatitis B surface antigen and anti-HCV. Sir, next investigation is CA125, that was 90, international units. Sir, other tumor markers, alpha fetoprotein, serum beta HCG and LDH were normal. Sir, her liver function test, renal function tests were also normal. Sir, chest X-ray, ECG, they were in plan, and the echo it was also in plan, and sonography has been done on which, sir, वो भी बता दूँ? नहीं, वो भी ना बताओ, बस ठीक, that's it. अच्छा, मुझे आप ये बताओ, why do you want to have X-ray and ECG in this case? Sir, as her presentation was 15 days ago, it was just like a cyst accident like picture, and she is also having a mass. Most likely, may I proceed with surgery? So I may need to prepare. I will prepare the patient for surgery. For that purpose, I need a chest X-ray and ECG. And on chest X-ray, I would also like to see any mass if present. Relative to mass. What is the, if you want to see the metastasis on, what kind of metastasis are you expecting on this patient with an X-ray which you can diagnose? Dr. Asma, aapko meri awaaz aa rahi hai? Sir, she can have pleural effusion. Aapko koi जो आपने जी सर शी कैन हैव प्लूरल इफ्यूजन इफ्यूजन आपने जब चेस्ट की किस तरह डायग्नोस करते हैं इफ्यूजन हाउ डू यू डायग्नोस इफ्यूजन ऑन अ पेशेंट क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हाउ डू यू डायग्नोस इफ्यूजन सर चेस्ट एक्सरे भी मैं थोड़ा आइडिया हो जाएगा ना उसकी बेटा व्हाट अबाउट एग्जामिनेशन व्हाट फाइंडिंग्स डू यू गेट सर उसमें हम जब एग्जामिनेशन चेस्ट का करते हैं तो फिर जी सर सर उसमें हमें फिर देखना है इसके बेसिस ऑफ लंग्स देखेंगे उसमें कोई एडिशनल साउंड्स या एब्सेंस ऑफ साउंड्स मतलब वो होगी या आपने जब सुना था उनका चेस्ट डिड यू फाइंड एनीथिंग सर उसमें वो जो नॉर्मल हमें साउंड आ रहा होगा वो डिक्रीज्ड आएगा ना ऑन द बेसिस ऑफ लंग्स डॉक्टर साहब आपने इसका एग्जामिनेशन किया है ना अभी तो डिड यू फाइंड एनीथिंग ऑन द एग्जामिनेशन हेलो डॉक्टर अस्मा आपने इसका क्लिनिकल एग्जामिनेशन किया था जी, सुनी थी आपको कोई फाइंडिंग मिली थी जी सर सर उसमें नॉर्मल था उसमें नॉर्मल था देन व्हाई डू यू वांट टू डू चेस्ट एक्सरे फॉर नाउ अगर वो नॉर्मल है तो फिर नहीं व्हाई डू
जस्ट एक्सरे। तो अगर आपको कोई सस्पिशन मिले तो फिर आप करते हो ना उसकी, यू टेक इट ऑन, लेकिन व्हाई आर वी डूइंग चेस्ट एक्सरे इन दिस केस? सर फॉर सर्जिकल पर्पस, फॉर एनेस्थीसिया पर्पस एज वेल। What is the indication in a 43 years old to have a chest x-ray for anesthesia? Is it routinely done to every patient? Sir, the patient is it recommended to sir, have an after 40 years, sir, it is being done. नहीं, इट्स बीन डन, ये कहीं की रिकमेंडेशन है, आपके एनेस्थेटिस्ट कहते हैं, आप कहते हो, कौन कहता है? इज इट मैंडेटरी टू हैव एन एक्सरे चेस्ट एन ईसीजी डन इन अ 40-year-old फीमेल? ये बहुत सारे, चलो लेट्स मूव ऑन, लेट्स नॉट, व्हाट इज द रोल ऑफ एको आल्सो इन दिस केस? आपने एको भी मुझे बीच में कहा कि जी मैं करूंगी, डॉक्टर अस्मा आप स्टिल यू हियर? कैन यू हियर जी मी? जी यस सर। हाँ, व्हाट इज द रोल ऑफ एको इन दिस केस? आपने कहा कि आप एको कार्डियोग्राफी भी कराओगे। एंड रोल ऑफ एंडोस्कोपी? उसमें आपको मेरी आवाज आ रही है कि आप, आपने म्यूट किया हुआ है अपना, यू हैव टू अनम्यूट योर। हाँ, जी, मैं सर, आपसे, एज माय पेशेंट इज व्हाट डायबेटिक इज द रोल ऑफ, फॉर लॉन्ग 5 इयर्स। जी जी सर, मैं बता रही हूँ सर, एज माय पेशेंट इज डायबेटिक फ्रॉम लास्ट 5 इयर्स, एंड देयर इज अ सिग्निफिकेंट रिस्क ऑफ एंड ऑर्गन डैमेज बिकॉज माइक्रोवेस्कुलर चेंजेस अकर, एंड सर दैट्स व्हाई आई वांट टू सी चेंजेस इन हर रेटिना एंड आल्सो टू सी एनी चेंजेस। अगर चेंजेस आ जाएंगे फिर क्या करोगे आप? एंड व्हाट काइंड ऑफ चेंजेस फॉर द डू यू फंक्शनल, एक्सपेक्ट टू, व्हाट काइंड ऑफ चेंजेस डू यू एक्सपेक्ट टू सी इन फंडोस्कोपी इन दिस केस? सर आई विल इन्वॉल्व मल्टीडिसिप्लिनरी टीम इफ सिग्निफिकेंट चेंजेस लाइक न्यू वैस्कुलराइजेशन और सर फंडोस्कोपी इफ देयर इज अ सर वही न्यू वैस्कुलराइजेशन हुई होगी, और एक्को में सर उसमें हार्ट की फंक्शनिंग देखना इम्पोर्टेंट है। Why? Okay, let's continue. आपने सर मुझे ये, बिकॉज वी एट आर पुटिंग द पेशेंट एट द रिस्क ऑफ द रिस्क ऑफ व्हाट? सर शी इज गोइंग टू बी अ शी विल बी एट इंक्रीज रिस्क ऑफ एनेस्थीजिया एंड शी इज गोइंग शी माइट सर नीड मेजर सर्जरी दैट इज व्हाई। नहीं, मेजर सर्जरी बेटा, फंडोस्कोपी कैसे आपकी हेल्प करेगी? लेट्स सपोज का एलएफटीज नहीं नहीं सर आरएफटीज फंडोस्कोपी ठीक नहीं, है, एको सर बिकॉज माय पेशेंट इज एडमिटेड हाउ विल सर, एज एको माय हेल्प पेशेंट इज एडमिटेड फॉर द फर्स्ट टाइम इन हॉस्पिटल एंड शी माइट नॉट कम आफ्टरवर्ड्स। सर आई नहीं, विल सी इज द शी, फंक्शन ऑफ द हार्ट और सर आई विल सी द फंक्शन ऑफ द हार्ट, आई विल सी द सर फंक्शन एंड इजेक्शन फ्रैक्शन विल बी सीन सर, सो दैट आई ओके नहीं, व्हाट विल सर एको आई विल गिव वॉन्ट यू, टू
आई सपोज आपने करा भी दो शी इज नॉट हैविंग हिस्ट्री बट शी इज डायबिटिक फ्रॉम लास्ट 5 ईयर। नहीं, दैट इज फाइन, दैट इज शी इज डायबिटिक फॉर एवर. इसको कोई शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, कोई कार्डिक फंक्शंस हैं, कोई कार्डिक हिस्ट्री है, कोई कार्डिक इवेंट है. सर देन आई विल इन्वॉल्व द मल्टीडिसिप्लिनरी टीम। आई माइट नीड टू इन्वॉल्व नहीं, इन्वॉल्व तो आपने सबको सर कर है दिया, नहीं, फंडस को लेकिन वो पेशेंट फर्स्ट टाइम इन पूरा हॉस्पिटल आई है और शी माइट नॉट कम फॉर फॉलो अप। किया. मल्टीडिसिप्लिनरी तो आपने सबको इन्वॉल्व कर लिया, आपने तो आई वाले डॉक्टर भी बुला लिया है, आपने कार्डियोलॉजिस्ट भी बुला लिया है, अगर हम कोई और टेस्ट करें, मेरा ख्याल है एनेस्थीसिया वालों को बुला लिया. और कौन सी मल्टीडिसिप्लिनरी आपने इन्वॉल्व करनी है ना, वो तो हो गई इन्वॉल्व. सवाल मेरा है कि एको की इंडिकेशन क्या है? Do you know how much echo cost? जी कितनी होती है? What is the cost of an echo? सर एको कॉस्ट सर सर नहीं, इसका नहीं आइडिया सर, इसका नहीं आइडिया। And as a doctor, you are prescribing a टेस्ट टू समबडी जो उसको आपको कॉस्ट का भी नहीं पता. ओके अच्छा, लेट्स मूव ऑन. व्हाट डू यू मीन बाय फुलनेस इन राइट फॉर्मनेस, सर व्हाट इज दैट? हॉस्पिटल में रेडियो बेटा हॉस्पिटल में क्या सर लेफ्ट फुलनेस फुलनेस थी इसकी लेफ्ट एडिनेक्जा में, दैट मींस सर लेफ्ट हाउ डू यू डिफाइन एडिनेक्जा लेफ्ट फुलनेस? उसमें थी ना फुलनेस इसकी फॉर्निक्स फॉर्निक्स व्हाट में इज फुलनेस? हाउ सर। डू यू डिफाइन फुलनेस? आई लाइक कैसे सर डिटेक्ट इट मींस दैट माय कैसे. हाँ जी, सर इट मींस माय फिंगर्स आर नॉट सर इट मींस दैट माय फिंगर्स आर नॉट अप्रोचिंग द लैटरल साइड पेल्विक वॉल। नहीं वो तो इतना बड़ा मैस है तो उसमें तो आपको मैस फील आएगा. व्हाट इज फुलनेस? वो तो इतना बड़ा जो आपको 16 वीक साइज मैस आपको मिल रहा है तो यू विल फाइंड द पहले एग्जामिनेशन ये व्हाट इज फुलनेस एंड राइट एडनेक्स एंड नॉट लेफ्ट साइड पे मिल रहा था, लेफ्ट राइट साइड पे नहीं मिल रहा था. जी सर फुलनेस का मतलब ये है ना कि मेरी फिंगर्स थी वो जो लेफ्ट एडिनेक्जा है उसकी तरफ वो रीच नहीं कर रही थी, मतलब आगे तक नहीं जा रही थी और उसमें वो मैस नीचे तक जो था वो एक्सटेंड किया हुआ था। ये आपने कौन सी क्लिनिकल फाइंडिंग्स की किताब में फुलनेस पढ़ा? क्योंकि मुझे तो आज तक नहीं कभी वैसे नहीं पढ़ा. हैव यू रेड इट समवेयर के फुलनेस होती है और फुलनेस क्या होती है स्पेशली विद सर वो फीलिंग बिग फुल साइज क्या ऑफ फुल मैस? की फीलिंग आ रही है। बेटा जिसमें इतना बड़ा मैस पड़ा हुआ है उसमें क्या फीलिंग फुलनेस की क्या मतलब है, आपको क्या समझ आएगी? मुझे तो ये कौन सी आपने बुक में पढ़ा हुआ है कि जो फुलनेस होती है? इसमें क्या टर्म यूज करेंगे नहीं मैं तो आपसे पूछ रहा हूं, आप ही ने बताया मुझे. सर? मेरा आइडिया ये है इसमें कि जब हमारे फिंगर्स पेल्विक वॉल को की तरफ अगर हम अपनी फिंगर्स लेके जाएं वो अप्रोच नहीं कर पा रही तो उसमें हमें फुलनेस का आइडिया हो जाता है। बेटा फुलनेस का आइडिया आई टोटली कांट कॉम्प्रीहेंड कि जब इतना बड़ा मैस आपको फील हो रहा है तो फिर फुलनेस बीच में कहां से आती है? और फुलनेस जनरली मुझे तो नहीं कभी आज तक फील हुई, मैं तो इतने सालों से पेल्विक कर रहा हूं. फुलनेस आप लोग सर नॉर्मली कब जैसे राइट कहते साइड पे हो? थी और उस जी नहीं राइट साइड पे आप कोलेस्ट्रॉल, जी आपको मैस फील नहीं हो रहा तो दैट इज परफेक्टली फाइन. फुलनेस कहां से आ गई? फुलनेस होती है कोई चीज भरी हुई हो, ये तो भरी हुई नहीं है, तो एक इतना बड़ा जी मिस फीलिंग फुल सिस्टिक था सर फ्रैक्चर उसका हो. लेफ्ट साइड से। आपने किस किताब में, मुझे बता दो, आचार्य बैठे हुए हो कि ये फुलनेस की आपने किसी क्लिनिकल एग्जामिनेशन में पढ़ा हो? मेरा तो अपना अंदाजा होता है, जब समझ नहीं आती तो वो कहते हैं कि जो फुलनेस है.
इज नो पॉइंट ऑफ सेइंग एनीथिंग, यू हैव अ मैस, इट्स मोर ऑन द राइट साइड, आप बता दो उस राइट साइड पे इस पे आ रहा था, बट लेफ्ट साइड पे यू कैन ऑलवेज से कि जी ठीक है दैट्स फाइन, पर फुलनेस नो फुलनेस आई डोंट नो, जाके आप किसी से बेशक पूछ लो, लेकिन मेरे साथ मेरी तो मैंने आज तक ना पढ़ा है ना मैंने देखा, सीनियर से आपने जरूर सुना होगा लेकिन वो भी सीनियर वालों का मुझे नहीं पता कि उन्होंने कहाँ से पढ़ा, आस्क देम, सो फुलनेस इज आउट। सर हम तो ये रूटीन में, सर हमारा तो ये डिक्शनरी में शामिल है कि फोर्निसेस क्लियर बोलना है या फोर्निसेस फुल, कोई उस पर लाजमी कमेंट करना है। आपने जो बोला फुलनेस, बेटा मुझे समझ नहीं आ रही फुलनेस आप क्या चाह रहे हो, कि वहां पे फ्लूइड पड़ा हुआ है, वहां पे क्या चीज पड़ी हुई है, कि वहां पे आपको फीलिंग ऑफ बल्ज आ रहा है, दैट्स टोटली डिफरेंट थिंग, कोई चीज पुश कर रही है, कोई मैस फील हो रहा है, बल्ज आपने कोई हम कमेंट फुलनेस ही किया कह रहे हैं जी सर, कि फोर्निसेस क्लियर है या फोर्निसेस में कोई मैस मिलता है कि नहीं मिलता, और ये जब फुलनेस वाली बात आप कह देते हो इसका मतलब ये है कि आपको समझ ही नहीं आई के अंदर है क्या फीलिंग ऑफ मैस, यस यू कैन से दैट, रप्चर टॉपिक में बोलते हैं कि फुलनेस है ये नहीं। बेटा वो तो फ्लूइड आ गया है ना, दिस इज अ फ्लूइड एंड इट्स अ रिचर टॉपिक में, आपने कौन सा ये फुलनेस की वजह से डायग्नोस करोगे कि चीज कोई टॉपिक होगी, आई डोंट नो भाई, इसको आप जरा दोबारा मतलब चेक करो, लेकिन फुलनेस आई डोंट थिंक, सर फुलनेस अच्छा चलो अब वी मूव ऑन। हां कवर्ड पे अगर हमें मैच इस तरह से फील हो तो फिर आप मैथ्स का कहोगे सर, थिक फिर क्या बोले, यानी ये वर्ड बोले ही ना फुलनेस का, नहीं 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 दिस फुलनेस बेटा क्या, अगर आपको इसमें नजर आ रहा है आपने पहले मुझे कहा कि दिस इज सिस्टिक मैस ऑन द राइट फोरनेस ऑफ दिस साइज 16 वीक साइज दैट इज फाइन, जो लेफ्ट वाली साइड है आप कह दो कि इट इज ऑल क्लियर, ठीक है दैट इज इट, व्हाट इज द रोल ऑफ फुलनेस, ओके ठीक है सर, ठीक है सर, फुलनेस वर्ड नहीं मेरे हिसाब से आई डोंट थिंक सो कि आपने डालना कि डालना, लेकिन फुलनेस इज वेरी वेरी ट्रिकी काइंड ऑफ वर्ड जहां पे आपको समझ नहीं आ रही होती। अच्छा चलो फिर लेट्स मूव ऑन, इसकी आप मैनेजमेंट जल्दी से मुझे बता दो, वेरी वेरी शॉर्ट ऑफ टाइम क्योंकि हैव टू बी समवेयर, उससे पहले पहले हम इसको कंप्लीट कर दें, हाउ विल यू मैनेज दिस केस, सर अल्ट्रासाउंड की फाइंडिंग्स को आई नीड रिपोर्ट ऑफ अल्ट्रासोनोग्राफी बिफोर मैनेजिंग माय पेशेंट, एक मिनट एक हाउस होल्ड ऑन होल्ड डीडी डिफरेंशियल डायग्नोसिस, सर ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री एग्जामिनेशन एंड इन्वेस्टिगेशन इट कुड बी अ बेनाइन ओवेरियन मैस और मैलिग्नेंट ओवेरियन मैस, इट कुड बी अ यूट्राइन मैस और सर एनी फेलोपियन ट्यूब मैस और पेरिटोनियल मैस एंड सर एनी सर एनी मेसेंटेरिक सिस्ट यूट्रोपेरिटोनियल सिस्ट, रेट्रोपेरिटोनियल सिस्ट और कौन सी सिस्ट, मेसेंटेरिक सिस्ट और What is mesenteric cyst? Sir, mesenteric cyst, sir, that is arising from the mesentery. Mesentery. Why do you suspect in this case to be a mesenteric cyst? इसमें कौन से फीचर्स ऐसे हैं, फाइंडिंग ऐसी हैं जिसमें आप mesenteric cyst कर रहे हैं? Sir, my patient was having the at the same time she was also having nausea vomiting when she was having acute abdominal pain and it might be why do you think GIT she had at that stage, why do you think she has an acute abdominal pain at that time, sorry sir kya bola aapne, why do you think she had acute abdominal pain for 24 hours? Sir, it was a cyst accident. It was cyst accident. Yeah, cyst complication. Sir, that was because sir, my top diagnosis is benign. Benign. Sir, cystic complications. It could be a torsion, hemorrhage, or a rupture of cyst. Yes, sir. Rupture. Okay. What kind of fallopian tube mass are you looking for? Uh,
मोस्ट ऑफ द टाइम ओवेरियन कैंसर दे अराइज फ्रॉम द सीरस इंट्रा एपिथीलियल ट्यूमर्स. सो सर सीरस इंट्रा एपिथीलियल ट्यूमर्स ऑफ द फिलोपियन ट्यूब कैन बी द ओरिजन ऑफ दिस मैस. व्हाट काइंड ऑफ एक्चुअल ओरिजन कुड बी वुड यू लाइक टू सी अ जो ये 16 हफ्ते की हो जाती है. सर इट कुड बी could be sir, if it is malignant it could attain sir if it is malignant it it could attain the size of this same just like ovarian mass. They have same features just like ovarian mass. This is a fallopian tube malignancy. I'm suspecting this. Sir, no sir, I'm I this is was in my DD but not on the top of diagnosis. On the top of it is benign ovarian, but it was I was thinking about it could be present at the same time. What kind of fallopian tube malignancy are you suspecting in this case? Sir, same malignancies like serous intraepithelial serous intraepithelial. सर ऑन अल्ट्रासोनोग्राफी इट वाज 10x15 cm लेफ्ट. सर आई नीड सोनोग्राफी बिफोर मैनेजिंग माय पेशेंट एंड आई वाज एज ऑन सोनोग्राफी सर इट वाज 10x15 cm मैस इन द लेफ्ट आईलेट फोसा दैट वाज हैविंग अ सॉलिड कंटेंट बट सर उसका एक्चुअल वो नहीं लिखा हुआ था कितना साइज है एंड ऑल्सो बोन बोन टीथ्स एंड हेयर विद डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक ओके सो मोस्ट लाइकली इट वाज इट इज बिनाइन डर्मॉइड. ओके डर्मॉइड. अब मैनेज किस तरह करोगे आप? सर आई विल कीप माय पेशेंट एडमिटेड एंड कंसल्ट द पेशेंट दैट ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री एग्जामिनेशन एंड इन्वेस्टिगेशंस डन सो फार शी इज हैविंग अ मैस दैट इज मोस्ट लाइकली बिनाइन बट फर्दर इन्वेस्टिगेशंस विल बी डन एंड फाइनल कंफर्मेशन विल बी ऑन हिस्टोपैथोलॉजी एज इन इवन बिनाइन मैस ऑन हिस्ट्री एग्जामिनेशन 1-2% चांस दैट इट कुड बी अ मैलिग्नेंट. देन आई विल कंप्लीट मिसिंग इन्वेस्टिगेशन एंड देन इन्वॉल्व द मल्टीडिसिप्लिनरी टीम. मेरा हौसले से अगले की बात भी सुनते हैं. व्हाट फर्दर इन्वेस्टिगेशन वुड यू लाइक टू डू? आपने कहा ना फर्दर इन्वेस्टिगेशन. फर्दर इन्वेस्टिगेशन क्या करना चाहते हैं सर? जैसे इसमें कुछ उस वक्त रहते थे. जी जी सर उस वक्त सर अब तो कंप्लीट हो गए लेकिन उस वक्त जब मैंने ये देखा था कैसे उस वक्त कुछ रहती थी जैसे मतलब उसका एको वगैरह भी रहता था. नहीं तो फिर अब क्या कर रहे हैं बच्चे? फर्दर इन्वेस्टिगेशन सारी होगी हमारी. जी जी सर आई विल इन्वॉल्व मल्टीडिसिप्लिनरी टीम सर एज आवर लेवल्स आर डी रेंज्ड सो आई विल इन्वॉल्व द मेडिकल स्पेशलिस्ट एंड डायटिशियन फॉर कंट्रोल ऑफ. व्हाट काइंड ऑफ डिसिप्लिन और किस किस को इन्वॉल्व करना चाहते हो? सर मेडिकल स्पेशलिस्ट डायटिशियन फॉर कंट्रोल ऑफ डायबिटीज. ओके सॉरी सर. ठीक शाबाश. और सर फॉर कंट्रोल एंड सीनियर एनेस्थेटिस्ट. अच्छा और जी सर देन आई विल सर देन आई विल टेक कंसेंट फॉर सर बस ये दो. अच्छा बस सारा अस्पताल तो आपने इन्वॉल्व कर लिया इस बेचारी की मैनेजमेंट के लिए और क्या रह गया? अच्छा अब आगे क्या करेंगे? सर मेडिकल स्पेशलिस्ट एनेस्थेटिस्ट को किया सर दो लोगों को और डाइटिशियन को. देन सर आई विल टेक कंसेंट फॉर सर्जरी. जिसको बुला लिया फिर आपने किस किस को नहीं रह गया? एक्सरे वालों को भी बुला लिया डायग्नोस्टिक्स वालों को भी बुला लिया. मेरे तो ख्याल अस्पताल में थोड़े सी डिपार्टमेंट रहेगा जो नहीं रह गया. चलो आगे लेट्स मूव ऑन. आगे अब और क्या करना चाहिए? Sir, then I will take consent for surgery, including loss of one or both ovaries.
इफ इंट्राऑपरेटिव हर कंट्रालेटरल ओवरी सीम्स टू बी डिजीज्ड एंड नीड ऑफ कीमोथेरेपी आफ्टर वर्ड इफ इट हर हिस्टोपैथोलॉजी इज मेलिग्नेंट ऑन फॉलो अदरवाइज माई प्लान इज यूनिलैटरल साल्पिंजो ओओफोरेक्टमी यूनिलैटरल साल्पिंजो ओओफोरेक्टमी ओके जी सर ओके यूनिलैटरल साल्पिंजो ओओफोरेक्टमी किस तरह करोगे? जी सर वंस शी इज विलिंग जी सर उसमें पहले तो उसके मैं ये डायबिटीज कंट्रोल करूंगी फिर उसको प्रिपेयर करके सर्जरी के लिए जब लेके जाएंगे तो फिर सर उसमें आफ्टर रीचिंग द सर आई विल गिव एज हर मैस इज 16 x 10 cm सो आई विल गिव फेनेस्टीन इंसिजन ऑन रीचिंग द पेरिटोनियल कैविटी आई विल अप्लाई द क्लैंप्स वन ऑन द इनफंडिबुलो पेल्विक एंड वन ऑन द ट्यूबो ओवेरियन सर लिगामेंट एंड बेटा आप फेनेस्टीन देते हो, यू कांट गो इन, आपको इतनी डिजीज होती है मिलेंगी था, क्या करेंगे सॉरी सर क्या कह रहे हैं आप? फेनेस्टीन आपने दिया, सर देने के ये बाद जब तो आप इसके गए तो पहले अंदर कोई आपकी सर्जरी नहीं हुई वी आर नॉट सस्पेक्टिंग इट जी बेटा आप इसमें लेस्पोस के जो भी है अंदर लेस्पोस सर हम एडिशंस व्हाई एडिशंस चेंज नो हाँ प्रीवियस सर्जरी बेटा उसका जो है वो जो सर टॉर्शन आई एम हुई थी नॉट टॉर्शन से सस्पेक्टिंग वो एडिशंस इन दिस क्या पेशेंट है शी हैड सिस्ट कॉम्प्लिकेशन सर उसके बाद अंदर टॉर्शन है सर आल्सो हर सोनोग्राफिक फाइंडिंग्स आर नॉट सीम्स टू बी लाइक एंडोमेट्रियोसिस इन व्हिच वी आर एक्सपेक्टिंग मोर टू एडिशंस दिस इज देन सर आई विल अप्लाई द क्लैंप्स वन ऑन इनफंडिबुलो पेल्विक लिगामेंट एंड अदर ऑन द ट्यूबो ओवेरियन लिगामेंट सके वी कांट गो इन अंदर पहुंच पाइड उन्हें खोल ही नहीं रही हमसे हमें एक्सेस नहीं मिल रही अंदर पाइड उन्हें कि व्हाट विल वी डू सिस्ट नहीं मिल रही बेटा पेरिटोनियल कैविटी में नहीं हम एंटर हो सकते डिजन्स हुई हुई काफी सारी है हमें जगह नहीं मिल रही फिर क्या करेंगे सर इसमें रिस्क फैक्टर नहीं है इसमें क्यों होंगी एडिशंस एंड इट इज नॉट अ मैलिग्नेंट मैस लाइक एंड नॉट एंडोमेट्रियोसिस एक्सटेंडर एंड में मतलब सिनेरियो चेंज किया एंडोमेट्रियोमास है और ना नो हिस्ट्री तो ऑफ आप इसका विजाइनल आंसर दे डिस्चार्ज नो हिस्ट्री ऑफ इन्फेक्शन करेंगे क्या बेटा? अभी फंसे पड़े हैं खड़े, पेशेंट ओपन हुआ ओके सर इफ आई एम देन इट वुड बी फिर क्या करेंगे? सर वो तो फिर मैं हिस्ट्री पे अपने वो देखूंगी कि अगर मुझे इसमें मिलेगा हिस्ट्री एग्जामिनेशन पे फिर पहले मुझे सर्जन को इन्वॉल्व करना था सर सर्जन इन्वॉल्व करेंगे बिफोर सर्जरी अच्छा ठीक, सर्जन साहब भी आ गए, आप क्या करेंगे? सर सर्जन इन्वॉल्व करेंगे बिफोर सर्जरी बिफोर सर्जरी? अच्छा चलो बुला लिया सर्जन साहब, बाहर बैठे सर कॉफी पी रहे फिर थे हम आप बता उसको एडिशंस को ब्रेक करेंगे विद मेटिकुलस ओके। और प्लान सर किया आपका लिपरोटॉमी करने का? इफ देर आर मल्टीपल एडिशंस देन सर सर यही यूनिलैटरल साल्पिंजो ओओफोरेक्टमी सर आई विल लुक ओके ऑल द व्हाट आर अदर साइंस ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स अदर मेलिग्नेंसी पेरिटोनियल इन्वॉल्वमेंट सर अदर पेरिटोनियल व्हाट डिपॉजिट्स आर आर इन्वॉल्व इफ एसाइटिस इज प्रेजेंट आर दे सस्पिशियस लुकिंग इफ द मैस इज सस्पिशियस लुकिंग देन माई प्लान कुड बी अ चेंज इन द प्रेजेंस ऑफ आई विल लुक अदर ओवरी फॉर बाइलैटरलिटी एनी एविडेंस ऑफ मैस एनी पेरिटोनियल मैस देन सर माई प्लान ऑफ मैनेजमेंट वुड बी स्टेजिंग लैपरोटमी फॉर दिस पेशेंट स्टेजिंग की प्रॉब्लम में क्या करोगे आप?
सर ऑन इन स्टेजिंग लेप्रोटमी सर फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल लुक फॉर द कंट्रालेटरल ओवरी यूट्रस प्रेजेंस ऑफ एनी पेरिटोनियल डिपॉजिट एनी सस्पिशियस लुकिंग मैसेज प्रेजेंस ऑफ एसाइटिस एंड अंडर सर्फेस ऑफ डायफ्राम लिवर एंड सर ऑल Be inspected and also palpated. Then जी we'll sir take the peritoneal washing. If ascites is not present, I will take peritoneal biopsies. If ये सारा कुछ फैन से करोगे आप and then come to the same mess. बताइए सारा कुछ आप नहीं नहीं सर सीन फिर से तो करो मतलब अगर ऐसे मेरी रखना वो उस पे हिस्ट्री एग्जामिनेशन और स्कैन की इन्वेस्टिगेशन की बेस पे मुझे मेलिग्नेंसी का आइडिया होता फिर तो मेरा प्लान ही फिर तो प्रॉपर ही आपने वर्टिकल से मेलिग्नेंसी के करना था लिए ना पहले वर्टिकल कौन कौन से इंसिजन से टेस्ट करना था अगर मुझे कहीं मेलिग्नेंसी का शुबा होता आपने ड्यूरिंग हिस्ट्री मेलिग्नेंसी एग्जामिनेशन एंड इन्वेस्टिगेशन बट वर्कअप इन्वेस्टिगेशन में मेलिग्नेंसी के लिए क्या क्या फाइंडिंग्स करते हो क्या क्या टेस्ट करते हो सर उससे पहले सर अल्ट्रासोनोग्राफी जी सर उससे पहले हमें उसकी हिस्ट्री बड़ी सब्जेक्टिव इन्वेस्टिगेशन होगी एनी लॉस ऑफ वेट लॉस ऑफ एपिटाइट की बात मैं सर कर रहा उसमें हूँ हम CA125 देखते हैं वो कितना ज्यादा रेज्ड है और उसकी फिर अदर ट्यूमर सर डर्मोइड स्टेट में CA125 रेस्ट होता है सॉरी सर डर्मोइड में CA125 रेस्ट होता है इस पेशेंट में आप कौन सा ऐसा टेस्ट पहले करोगे टू रूल आउट मैलिगनेंसी सर ऑन अल्ट्रासोनोग्राफी इफ देयर इज एम रूल देन वी विल प्रोसीड फॉर फर्दर ऑन अल्ट्रासोनोग्राफी इफ देयर इज एम रूल देन वी विल प्रोसीड फॉर फर्दर व्हाट इज इमेजिंग एम रूल नहीं नहीं सर वो तो हमारा स्नैरियो ये था ना मेलिग्नो नहीं नहीं हमारा स्नैरियो बेटा सिनारियो तो आपके तो सामने प्रोटीन ही है सर जी करेंगे दैट इज नॉर्मल सर इफ देयर इज एम रूल प्रेजेंट ऑन द सोनोग्राफी देन वी विल व्हाट इज द एम डू सीटी एम रूल स्कैन क्या होता है एम रूल क्या होता है सर ऑन अल्ट्रासोनोग्राफी देयर इज नो एम रूल प्रेजेंट बेटा व्हाट इज एन एम रूल आप अल्ट्रासाउंड मुझे बार बार कही जा रहे हो शायद सर पांचवी दफा मैंने पूछा इन आपसे एम रूल वी सी एनी मिलिग सर इन एम रूल वी सी फॉर एनी मेलिग्नेंट फीचर प्रेजेंट दैट इज इन द एनी सॉलिड मैस दैट इज मोर देन 7 मिलीमीटर लाइक इसमें है ना सॉलिड मैस कुछ सर दैट इज और द प्रेजेंस ऑफ एसाइटिस और सर डॉपलर फ्लो एसाइटिस नहीं है एनी मल्टीलोकुलर इरेगुलर डॉपलर लार्ज मैस दैट इज फ्लो मोर देन 10 सेंटीमीटर एंड ये सारी फाइंडिंग्स आपने देखी अच्छा चलो इंटरनल टाइम सेप्टेशन मैं इंटरनल अच्छा मेरी सेप्टेशन बात की हाँ मेरी देखनी बात थी हाँ मुझे बोलने देना हाँ मेरी बात बोल लो सुनने दो अब आप नहीं बोलोगे बात ये है बेटा आप लोग खुद एक सिंपल सी चीज जी को सर सर इतना इसमें कुछ एक डिफिकल्ट था सॉलिड दिया था उसके कोई कोई रेलेवेंस नहीं है सॉलिड को हम भूल गए अब मेरी बात सुन लो कोई बात नहीं देखो इसमें तीन चार चीजें हैं जी सर जो यू हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल जी ठीक आई है हैव सर नो आइडिया कि इतनी 43 इयर्स के साथ ये पेशेंट आती है तो हम कितने मेरे ख्याल है हजार एक पेशेंट तो आपने मैनेज किए होंगे अपने डिपार्टमेंट में और उसमें ये सारी की सारी चीजें क्यों नहीं आप वर्कअप में करते हैं आपने फंडोस्कोपी कर ली एको कर ली एक्सरे कर लिया ईसीजी कर लिया लेट्स स्टार्ट विद एक्सरे एंड ईसीजी एक्सरे की इंडिकेशन किसी भी एनेस्थीसिया की किताब में नहीं लिखी हुई एट द एज ऑफ 40 अनलेस क्लिनिकल सिम्टम्स हो आजकल के दौर में द ओनली रीजन यू कैन जस्टिफाई डूइंग एन एक्सरे ऑफ अ पेशेंट इज बिकॉज ऑफ कोविड फुल स्टॉप या आपको क्लिनिकल कोई फाइंडिंग मिले इट इज नॉट मैंडेटरी अगर नहीं है आज ही अपने जाके सीनियर एनेस्थेटिस्ट से पूछो कि जी आप बताएं क्यों करते हैं करना ना करना एक टोटली बात है लेकिन उसकी जस्टिफिकेशन होनी चाहिए कि आप ये क्यों करते हो देर हैज टू बी अ रीजन या उसकी कोई प्रीवियस हिस्ट्री है पहले हमारे जमाने में वो कहा करते थे कि जी ट्यूबरक्लोसिस बहुत प्रोमिनेंट है कई बार मिस हो जाती है तो इसलिए हम करते हैं
बट दैट टू जस्टिफिकेशन इज नॉट राइट. पेशेंट को कोई सिम्टम्स नहीं है, उसको कोई शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नहीं है, उसमें ईसीजी और एक्सरे या कार्डिक इवेंट उसका पहले नहीं हुआ, इज नॉट इंडिकेटेड टू बी मैंडेटरी. हाँ, उसको कोई सिम्टम्स आते हैं, आप हार्ट साउंड सुनते हैं उसमें कोई इश्यू होता है, चेस्ट सुनते हैं उसमें इश्यू होता है, फिर आप जरूरी करा सकते हो, लेकिन रूटीनली इट इज नॉट द रूटीन थिंग विच शुड बी डन, नॉट एट द एज ऑफ 40, इवन 50 में भी आपको जाके करना है. इन क्रॉनिक हाइप डायबिटीज यस, उसमें यू हैव टू वैल्यूएट द पेशेंट. अगर उसका जा रहा है वो ठीक है, और इसको डायबिटीज जो नॉर्मली आपके कार्डिक और इसको करती है, वो अबाउट 10 to 15 years के बाद करती है इफेक्ट, और द एंड ऑर्गन सारों को डिपेंडिंग अपॉन उसका कंट्रोल कैसा रहा है. तो इट इज नॉट नेसेसरली कि ये सबकी करेंगे, लेकिन इसका डिसीजन जाके आ जाके पूछ लो कि मेरे हिसाब से हम लेट्स सपोज मैं जब यहाँ सर्जरी करता हूँ अपने सेटअप में, वी डोंट डू एक्सरे ईसीजी ऑन एवरी पेशेंट. 40 पे डेफिनेटली नहीं करते, 50 पे हम जरूर सोचते हैं, 50 के बाद किया जा सकता है. इसी तरह एको, एको भी कार्डियोलॉजी की कॉल होती है, हमारी नहीं होती. पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, फिर आप जरूर करोगे, क्योंकि आजकल कार्डियोलॉजिस्ट डेथ की बजाय एको को ज्यादा रिलायबल समझते हैं. दैट इज परफेक्टली फाइन, लेकिन हमारी तरफ से एको की इंडिकेशन क्या चीज सबकी नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए. दैट इज टोटली हाँ, उसको पहले कोई कार्डिक इवेंट हुआ हुआ है तो आप जरूर करके करोगे. अगेन कमिंग बैक टू फंडोस्कोपी, आई डोंट नो कि आज तक आपने अपने निस्तर में, आप निस्तर में शायद हो या जिस कॉलेज में भी, आपको फंडोस्कोपी कितने पेशेंट्स की आपने करवाई है, और उसकी ये सारी जस्टिफिकेशन आपको जरूर देनी पड़ेगी. तीसरा, आपकी हिस्ट्री बड़ी अच्छी थी, लेकिन आप बहुत तेज तेज जल्दी जल्दी बोल रहे थे, जैसे मुझसे ज्यादा जल्दी में आप हो. चौथा, जब आपने एब्डोमिनल पेन की बात करनी है, यू हैव टू मेक श्योर कि उसके क्वाड्रेंट्स, जो 9 क्वाड्रेंट्स है, उसके हिसाब से उसको डिफाइन करना है कि पेन यहाँ से स्टार्ट हुई, लेफ्ट एट्रियल फॉसा में, हाइपोगैस्ट्रियम में, राइट में, जहां पे भी गया है, एपिगैस्ट्रियम में, उसको आप क्वाड्रेंट के हिसाब से सिर्फ एब्डोमिनल पेन कह के आप खत्म नहीं कर दोगे. नौजिया, क्या चीज हम नहीं कहेंगे, तो क्या ये फंडोस्कोपी और ये सारी चीजें. देखो, जहां आपने उसको डिफेंड कैसे करोगे, रेडिएटिंग पेन ऐसे छोटी सी को दलाइदा आ जाती, फंडोस्कोपी और ईसीजी एक्सरे, आप डिफेंड कर दोगे ना कि जी कोई भी इन्वेस्टिगेशन को आपने जस्टिफाई करना है कि जी ये मैंने इस रीजन से की थी, और वो आप उसकी एज, उसकी कंडीशन, यंग पेशेंट, उन्होंने खुद मुझे कहा 40 ईयर्स के लिए है, तो फिर ईसीजी डायबिटीज 5 ईयर्स में भी उसको आप डिफेंड जस्टिफाई जरूर कर सकते हो, पर लेकिन उसकी रीजन फिर आप ये कहोगे कि जी क्योंकि एज माई पेशेंट इज अ नॉन डायबेटिक फॉर द 5 ईयर्स, उसका HbA1c रेज्ड है, और ऐसे पेशेंट के अंदर कार्डिक इवेंट्स, अनसाइलेंट कार्डिक इवेंट्स हो सकते हैं, इसलिए मैं उसकी ईसीजी कराऊंगी, वो डिफेंड बन जाता है. दैट इज परफेक्टली फाइन. इट इज नॉट फॉर मी टू सिट हेयर एंड से कि ये होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, लेकिन आप लोगों ने वहां बैठ के क्या, एक पेशेंट है जो डायबिटिक नहीं है, बिल्कुल सब कुछ ठीक जा रही है, 40 ईयर्स प्लस ईयर्स, आप उसकी ईसीजी एक्सरे में चले जाते हो, वाई? अगर आपने उसको जस्टिफाई करना है, उसके पीछे कोई क्लिनिकल मेडिकल रीजन डालोगे आप कि जी ये इतने अरसे से हाइपरटेंसिव है, अनकंट्रोल्ड है, ये 4 कदम चलता है इसको सांस चढ़ जाता है, इस वजह से हम इसका वर्कअप के अंदर एको भी कराएंगे, हार्ट का वर्कअप भी होगा, ईसीजी भी होगी, और ये फ्लांचिस भी होगी. फंडोस्कोपी यस, यू कैन अगेन जस्टिफाई कि ये डायबिटिक है, इतना चल रहा है, फिर हम आके उसको चलेंगे, पर नॉट इन एवरी केस, नॉट इन एवरी केस एट ऑल. जब आप हर्नियल ऑरिफिस की बात करोगे अपने एग्जामिनेशन पर, मैंने पॉइंट लिखा हुआ था, यू मेक श्योर कि पेशेंट पूरा उतना अनकवर भी होगा और वो कप भी करेगा. आप वहां बोल देते हो, तो मैंने कई बार भाइयों ने सुना है कि बेटा कौन सा हर्निया देख रहे हो आप, वो कहेगा जी अच्छा जी इंग्वाइनल हर्निया. इंग्वाइनल हर्निया एग्जामिनेशन करने के लिए क्या करते हो, यू हैव टू हैव द जो उसकी कवरिंग शीट है हाफ वे अप टू द नी आनी चाहिए आपको पता, और फिर आपने एक एंगल पे खड़े होकर से कहना है कफ करो ताकि बल्ज नजर आए, वो भी बड़ा जरूरी है इसका करने के लिए, क्योंकि ऐसी चीजें जब बोलोगे बिला वजह बंदा फंस जाता है. तीसरा, मुझे तो आपकी डीडी से सख्त इख्तलाफ है. आपने बिल्कुल सही कहा कि जी चलो बिनाइन एंड मेलिगनेंट ओवरी आ गया, हमने यूट्रस का कर दिया, चलो आपने इसको, आप फ्लोपियन ट्यूब का नहीं कहते, मैंने आई हैवन सीन फ्लोपियन ट्यूब का नहीं होता, पार ओवेरियन सिस्ट कई बार इतनी बड़ी होती है, वेरी वेरी अनलाइकली, लेकिन चलो हो जाती है. उसके अलावा आप नॉन गायनेकोलॉजिकल इश्यूज डाल दो कि जी कि ये सारी चीजें हो सकती हैं, वो नॉन, अगर एग्जामिनर पूछे नॉन गायनेकोलॉजिकल क्या चीजें हैं, फिर आप ये
मेसेंटेरिक सिस्ट और बाकी सारी चीजें डाल के देखो, अगर नहीं है तो फिर बाकी मत उनको टच करो। अननेसेसरली अननेसेसरली आप जाके अपने आप को फंसा लोगे। इसमें बड़ा सिंपल सा है बेटा, एक आपका जो ये मैस आ रहा है ओवेरियन ओरिजिन का हो सकता है, यूट्राइन हो सकता है, और राइट एडेनेक्सल मैसेज हो सकते हैं, विच कैन इन्वॉल्व ये अपना फ्लोपियन ट्यूब एंड जो आपका इसमें तो लकीली कोई सर्जरी नहीं हुई, वरना सूडो मैस हो सकता है, वरना पैरा ओवेरियन हो सकती। कीप इट सिंपल। तीसरी बात रहेगी इन्वेस्टिगेशन के अंदर, जब आपने डाला, आपने ये सारी इन्वेस्टिगेशन तो करा ली, उसमें ना आपने डॉपलर कराया जो बड़ा इंपॉर्टेंट है टू रूल आउट एनी डायग्नोसिस का, क्या करने के लिए मेलिग्नेंसी के लिए, सॉलिड कंपोनेंट देके आपने बोल दिया। सेप्टेस का आपने कोई जिक्र नहीं किया उसमें, अगर नहीं है पूछो फिर आप आके कि सर इसके सेप्टास हैं, इसमें सॉलिड कंपोनेंट्स हैं, इसकी थिक जो वॉल जो है वो थिक है, न्यू वास्कुलाइजेशन है, सारी चीजें डालने के बाद देन वी डिसाइड। एंड अगर वो सारी चीजें आ जाती हैं, इस सीटी सॉरी ये एक्सरे ईसीजी इन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, तो उसका फिर आ जाता है सीटी और एमआरआई अगर इफ रिक्वायर्ड। तीसरी बात एंड पे हम चले आते हैं, इसकी आप डिस्कशन करोगे पेशेंट के साथ बिफोर यू गो इन फॉर सर्जरी ऑफ चांसेस ऑफ हैविंग एन हिस्टेरेक्टॉमी डन। जब ओटी में आप जाते हो, जाके जाओगे इसकी एग्जामिनेशन दोबारा करोगे कि जी अगर तो वो मैस मोबाइल है, पेशेंट को ऐसे कोई सिम्टम्स नहीं है, आपके अल्ट्रासाउंड उस पर चीजें नहीं आई, फिर ऑफकोर्स आप फेनेसिलिन दोगे। अगर तो वो आपको सस्पिशन मलिग्नेंट का आ जाता है, मैस फिक्स्ड है, देन यू गो फॉर अ मिड लाइन इंसीजन। वो करने से पहले ऑफ कोर्स हर डायबिटीज हैज टू बी कंट्रोल्ड, वो मैनेज करके उसको जितनी जल्दी आप नॉर्मलाइज करोगे, नॉर्मलाइज उसको करके पुटिंग इन ऑन इंसुलिन, खुद भी कर सकते नहीं करना अगर बोलना है तो चलो मेडिकल आपने कंसल्ट जरूर करके दे दी। उसके अलावा आपने किसको बुलाया था, ठहर जाओ, खैर वो एनेस्थीसिया का हमने बात करके देख ली, वो करके उसको करके आगे करोगे। डिसीजन मिडलाइन देना है, फेनेसिन करना है, वो करो, लेकिन आपने पेशेंट से पहले डिस्कस जरूर करना है पॉसिबिलिटी ऑफ स्टेटमेंट। जब आपने इसकी समरी बताई थी, इसमें समरी में बड़ा इंपॉर्टेंट बात थी ऑफ द पेशेंट के जी उसकी फर्टिलिटी की विशेष नहीं है। एक पेशेंट जिसका इतना बड़ा मैस है और उसकी फर्टिलिटी की विशेष नहीं है, उसके अपने बच्चे भी हैं और उसके हस्बैंड के भी बच्चे हैं, फिर गो इन टोटल एब्डोमिनल हिस्टेरेक्टॉमी बायलैटरल सर्पिंगोफ्रेक्टॉमी इज एन ऑप्शन जो आपको डिस्कस करना बड़ा जरूरी है, नॉट ओनली सिर्फ एक साइड की यूनिलैटरल। उसमें मैं आपको क्या करता, चलो लेट्स सपोज मैं यूनिलैटरल सर्पिंगोफ्रेक्टॉमी करा देता, बाहर निकलता, मैं आपसे पूछता कि अच्छा चलो जी इसकी रिपोर्ट आई है मलिग्नेंट आ गई, फिर क्या करोगे, क्योंकि पहले मलिग्नेंसी का हमारा सारा वर्कअप नहीं हुआ हुआ, उसमें एलडीएच अल्फा फीटोप्रोटीन्स इन सब की रेलेवेंस आके फिर देन वील डिसाइड कि अगला स्टेप क्या करना है। फ्रोजन सेक्शन अगर अवेलेबल है और आपको इंट्रा ऑपरेटिवली साइंस ऑफ मेलिग्नेंसी नजर आते हैं, वो क्या होता है जिसमें एडिशंस होती हैं, सिस्ट वॉल थिक होती है, उस पर हैवी ब्लड सप्लाई हुई होती है, इर्द गिर्द सारी गट और सारी चीजें मेटेड है, फिर मे बी आप कैन डू द रोल ऑफ अपना व्हाट यू कॉल दैट फ्रोजन सेक्शन एंड देन प्रोसीडिंग कॉन्ट्रोल। लेकिन ये सारी बातें आप लोगों ने पहले अपने पेशेंट से साथ डिस्कस करके प्रोसीड करनी है, सिर्फ डायबिटीज कंट्रोल करके उसको टेबल पे बैठा के उसको इंसुलिन नहीं दे देना। सो इट ऑल हैज टू बी सिस्टमाइज्ड। एंड प्लीज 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 जितने आप लोग बैठे हो, हमेशा ये सोचो कि आप सब ट्रेनिंग कर रहे हो और ट्रेनिंग के दौरान हम क्या क्या करते रहे, सारा यही मैनेज करते रहे, इसमें कौन सा ऐसा इशू है? पेशेंट की विशेष का पता है, ये पता है सीधा सीधा केस है, डर्मोइड सिस्ट है, ठीक है। हाँ इसमें ये वावे में इसमें जरूर पूछते हैं कि अच्छा जी आप व्हाट विल हाउ विल यू टेक केयर ऑफ द सिस्ट। सिस्ट टेयर करने के लिए 16 हफ्ते की जो सिस्ट है, इसमें मिड लाइन हम इसलिए जस्टिफाई कर सकते हैं कि इवन अगर डर्मोइड है और बेनाइन है, अगर डर्मोइड है और बेनाइन है ताकि हम उसको इंटैक्ट डिलीवर करें, अगर वो रप्चर हो जाएगी तो फिर क्या होता है, व्हाट हैपेंस टू द पेशेंट, पेरिटोनियल स्पिल्स होते हैं, केमिकल पेरिटोनाइटिस, क्या चीज होती है, केमिकल केमिकल पेरिटोनाइटिस अभी पेरिटोनाइटिस, होगा उसके बाद, केमिकल पेरिटोनाइटिस। बेटा उसके बाद ये तो रिसेंट अभी है ना अर्ली, उसके बाद लेट ऑनसेट में क्या होता है, एडिशंस मिल एडिशन जाएंगे। एडिशंस और वो सारा कुछ, और इसकी रिकरेंस के चांसेस कंप्लीट नहीं निकलती।
तो ये सारी बातें करने के लिए इसको आप जस्टिफाई कर सकते हो आसानी से कि सस्पिशन हमें डर्मोइड का है, इतना बड़ा है, हम उसको रप्चर नहीं होना चाहते, हम उसको इसलिए फेनेस्टिंग करके देखेंगे। तीसरी ऑप्शन, आई डोंट नो कि हाउ मेनी पीपल नो अबाउट इट, लेकिन वो ऑप्शन ऑफ लेप्रोस्कोपी, और उसको पहले इवेल्युएट करके उसके अकॉर्डिंगली अगर मैनेजेबल कर सकते हो तो उसमें आप उसको मैनेजमेंट कर सकते हो, वो उसकी आपकी अगली में आ जाएगी जहां पे आपकी अवेलेबल आती है। सो कीप इट वेरी सिंपल, अपने आप को अननेसेसरी उन चीजों में मत डालो, और जो आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे होगे उसको यू हैव टू मेक श्योर कि उसको जस्टिफाई आपने किस तरीके से करना, और जस्टिफिकेशन होगी। अगर जस्टिफिकेशन नहीं है आ रही तो यू देन थिंक अबाउट इट कि क्या करोगे, कि आपकी उस टेस्ट करने से आपकी मैनेजमेंट प्लान में क्या चेंज आती। एक्सक्यूज मी सर, सर जैसे इस पेशेंट में हम काफी हद तक आपकी आवाज कट रही बेटा, आई कांट हियर यू अस्मा। सर एक क्वेश्चन पूछना है, मतलब सीटी स्कैन और एमआरआई की जस्टिफिकेशन पूछते हैं ना, मतलब अगर तो आपको, हाँ ठीक है, अगर अल्ट्रासाउंड पे कोई आपको सस्पिशन आ रहा है, पेशेंट पे हमें बहुत ज्यादा श्योरिटी थी कि सर ये बीमारी, फिर बेटा आप कहते कि जी एज अल्ट्रासाउंड फाइंडिंग्स ये आ रही हैं, ये आ रही हैं, इसलिए हम ये नहीं करेंगे और इस तरह करके करेंगे, दैट इज परफेक्टली फाइन। आप उसको डिफेंड करो ना कि मैं जो पूछ रहा हूँ कि जी आप फेनेस्टिंग क्यों दी, आपको कहोगे जी कि अल्ट्रासाउंड पे ये फाइंडिंग्स थी, हमें सस्पिशन नहीं थी, उसके ये एम जो था मोड वो नहीं था, उसमें अपना उसका ओरिजिन का हमें पता है, ऑन एग्जामिनेशन मोबाइल थी, दैट इज द रीजन हम उसको फेनेस्टिंग करके लेके। लेकिन फेनेस्टिंग के अंदर अगर मैं कहूँगी जी वो इतनी बड़ी डर्मोइड जो रप्चर होगी, फिर पेशेंट के हिसाब से भी सोचो ना। आई एम सॉरी आई हैव टू गो, अगर आपके कोई भी हो उसमें पेशेंट ग्रुप में क्वेश्चंस डाल देना, मैं किसी ना किसी कह दूंगा कि उसको आपको आंसर कर देंगे। ओके बेटा, थैंक यू, थैंक यू सर। एक क्वेश्चन इज जस्ट बेटा आप उसे ग्रुप में डालो, मुझे एक और मीटिंग में पहुंचना है, आई एम ऑलरेडी अबाउट 10 मिनट्स लेट उसके लिए, इसलिए मैं थोड़ा टाइम पहले किया था।